कभी कभी हीरो इंसान नहीं होते, कभी कभी वो चार पैरों पर चलते हैं। ये एक छोटा सा कुत्ता था, खुद कमजोर लेकिन दिल बहुत बड़ा। उस दिन एक छोटी बच्ची खतरे में थी, सब डर गए थे, पर ये नहीं डरा। इसने अपनी जान की परवाह किए बिना उस बच्ची को बचाया। बच्ची आज जिंदा है, मुस्कुरा रही है, अपनी जिंदगी जी रही है। लेकिन इस कहानी का हीरो आज हमारे बीच नहीं है। उसने किसी से कुछ नहीं मांगा, ना नाम ना पहचान, बस एक मासूम जान बचाकर खुद हमेशा के लिए सो गया। लोग कहते हैं कुत्ते जानवर होते हैं, लेकिन सच ये है इंसानियत सबसे ज्यादा इन्हीं में होती है। RIP लिटिल हीरो, तू गया नहीं, तू हमेशा याद रहेगा।